तो गुड मॉर्निंग एवरीवन। मैं आज सोच रहा था कि हम जब छोटे थे तो 1 रुपये के लिए जमा देते थे, बहुत खुश होते थे। लेकिन आज 1000 2000 जो भी ज़्यादा पैसा मिलने के बाद भी खुशी नहीं होता जो उस टाइम मिला करता। लेकिन ऐसा टाइम आ गया है कि अब लोग पैसे के पीछे ज़्यादा, एजुकेशन के पीछे कम। और जो पढ़ लिए हैं उनको नहीं लगता कि हम पढ़ने में कुछ कर पाएंगे, और जो नहीं पढ़े उनको लगता है कि हम पढ़ लेते तो बहुत कुछ कर पाते। ऐसा लगता है अक्सर, पता नहीं क्यों सोचते रहते हैं, ऐसा होता भी है।